गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, दिस इज योर साइंस सब्जेक्ट क्लास 6 एंड टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद अवर सेकंड चैप्टर दैट इज कंपोनेंट ऑफ फूड. सो लेट अस स्टार्ट. यू कैन सी कंपोनेंट्स ऑफ फूड. ओके, सो व्हाट आर कंपोनेंट्स ऑफ फूड? सो देयर आर वेरियस केमिकल कंपोनेंट्स व्हिच आर रिक्वायर्ड टू अवर बॉडी. दे आर नोन एज न्यूट्रिएंट्स. ओके, सो न्यूट्रिएंट्स आर द कंपोनेंट्स ऑफ फूड. देयर आर वेरियस टाइप्स ऑफ न्यूट्रिएंट्स. फॉर एग्जाम्पल, यू कैन सी हेयर कार्बोहाइड्रेट, फैट्स, प्रोटीन्स, विटामिन्स एंड मिनरल्स. ऑल दीज आर कंपोनेंट्स ऑफ फूड एंड आर नोन एज न्यूट्रिएंट्स. ओके, dietary fibers and water are not nutrient but are an important part of our food. Now all these, the food which contain carbohydrate, fats, proteins, vitamins, minerals, dietary fibers and water are known as nutritious food. Here you can see carbohydrate, proteins and fat constitute the major part of the food. Okay, so carbohydrate, protein and fats are required in large amount in our body, but minerals and vitamins are needed in very small quantity. Here in this activity 2.1, you can see different breakfast, lunch, break, dinner meals are given, and in that we are taking different foods and that contains the different nutrients. Now let us start with the first one, that is carbohydrate. Carbohydrates are mainly energy giving component of the food. They provide the constant, instant, quick energy. We obtain that from cereals, anajo se hame milta hai, or various fruits resources. Here these are given the sources of carbohydrate. Okay, carbohydrate is of two type mainly, sugar, first one is sugar. Okay, simple carbohydrate, sugar is a simple carbohydrate. Okay, carbohydrate glucose ki long chain se bani hoti hai carbohydrate. Ab sugar jo hai uske andar sirf do hi glucose ke molecules hote hain ek saath join. Theek hai, ab iska taste kaisa hota hai? You know that sugar is always sweet and we get it from sugar and jaggery milk. Okay, then natural sources of sugar such as fruits are natural sources of sugar. Okay, that's why जब भी हमें energy की जरूरत होती है तो हमें quick energy के लिए glucose दिया जाता है, या तो कुछ fruits खिलाया जा सकता है, या तो कुछ chocolates वगैरह दिया जाता है ताकि हमें instant energy मिल जाए. Now the next one is starch. Starch, it is made up of large number of glucose molecule, okay, but not as large as that of the carbohydrate. Okay, it is tasteless, okay, and not soluble in water. As you know that sugar is soluble in water, but starch is not soluble in water. Now from where do we get starch? We get starch from rice, potato, maize, sweet potato, wheat, etc. In sari cheezon se jo examples diye hain, inse hame starch milta hai. Now the production of energy. How we get energy? Okay, so you can see alimentary canal has various enzyme acting on a food component. Okay, so when the for example starch and sugar, and break them into simpler one. Starch and sugar ko enzymes kya karte hain, break kar dete hain aur convert kar dete hain starch and sugar mein. Okay, now starch and sugar ko और सिंपल फॉर्म ग्लूकोज में कन्वर्ट कर देते हैं. ग्लूकोज ब्लड स्ट्रीम में, यानी कि ब्लड यहाँ से ग्लूकोज को लेके जाती है. कहाँ ले जाती है? टू ईच एंड एवरी सेल ऑफ द बॉडी. सेल के अंदर क्या होता है, हर एक सेल तक क्या पहुँचता है? ब्लड स्ट्रीम से ऑक्सीजन पहुँचता है. ऑक्सीजन के प्रेजेंस में ग्लूकोज ब्रेक होता है और एनर्जी में कन्वर्ट होता है. दिस इज द वे हाउ वी गेट एनर्जी. एक्सेस ऑफ कार्बोहाइड्रेट कन्वर्ट इंटू फैट. जो भी ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट प्रेजेंट होता है बॉडी में, वो फैट की तरह फैट में कन्वर्ट हो जाता है और बॉडी में स्टोर हो जाता है. इसलिए कहा जाता है कि कार्बोहाइड्रेट रिच फूड हमारे बॉडी के लिए हार्मफुल होता है, यानी हमें जितनी ज़रूरत है उससे ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट नहीं लेना चाहिए. इससे क्या होता है, मोटापा बढ़ता है. ठीक है, ज़्यादा ग्लूकोज बॉडी में आता है. ज़्यादा ग्लूकोज के होने से डायबिटीज हो जाता है या तो हार्ट डिसीज हो जाता है. ठीक है, नाउ द नेक्स्ट वन इज
cellulose. It is also a very complex carbohydrate present in the cell wall of the plant. ये सिर्फ किस में present होता है? Plants में present होता है. Cellulose जो है वो human beings digest नहीं कर सकते हैं. Only animals के अंदर कुछ bacteria present होते हैं जो कि cellulose को digest कर सकते हैं. Human body इसे digest नहीं कर सकती है. Cellulose is absent in the animal cell wall. Animal cell में cellulose present नहीं होता है. It is only present in the plant cell. Okay. So carbohydrate was of three type. Okay. First one sugar, second starch, and third one cellulose. Sugar was simple. It is more complex than sugar. Starch was complex than sugar, and cellulose was the more complex structure of the carbohydrate. Okay. Now the next one is fat. Fat is also energy giving component of the food. ठीक है? ये carbohydrate से भी ज़्यादा है. इसके अंदर energy present होता है. Energy देता है. Now they have more complex structure and need more time for digestion. Carbohydrate को जितना time लगता है digest होने में उससे ज़्यादा work उससे ज़्यादा time fats को digest होने में लगता है. और इसमें से digestion होने के बाद carbohydrate से ज़्यादा energy fats में निकलती है. ठीक है? अब इसलिए यहाँ देख सकते हैं body में जो भी ज़्यादा fat लेते हैं उनको ज़्यादा oxygen फैट्स को बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है एज कम्पेयर टू डैट ऑफ द कार्बोहाइड्रेट फॉर रिलीजिंग द एनर्जी. ओके. देयरफॉर ऑबेस और फैटी चिल्ड्रन शुड डू मोर एरोबिक्स. इसलिए जिन पर भी मोटापा आता है उन्हें ज़्यादा एरोबिक्स करना चाहिए, ज़्यादा चलना चाहिए ताकि उनके जो ज़्यादा कैलोरीज है वो बर्न हो जाए. ओके. इसलिए कहा जाता है कि अगर ज़्यादा फैट हम फैटी सब्सटेंस खाते हैं तो हमें नींद बहुत जल्दी आती है क्योंकि हमें डाइजेशन के लिए हमारे बॉडी को ज़्यादा वर्क करना पड़ता है और हम जल्दी से थक जाते हैं. Now, both plants and animals are good source of fats. You can see here, the examples are given, plant source and as well as animal sources. Okay? You can see this, coconut oil, sources, you can see coconut oil, groundnuts, sunflower and various other extract of oil as well as dry fruits also contains much fats. These are the plant sources. Now animal, we get fat also from the animals. You can see here chicken, egg, butter, non-veg, okay, and milk products are the good source of fats. Okay. Now the fats of animal origin are saturated whereas these plant sources are unsaturated. They are liquid at room temperature and they are solid at room temperature. Now what are the advantages of fats in our body? Here three advantages are given. First one is fats stored under the skin act as insulator. It keeps our body warm. Second, fat act like a cushion in body. Certain body organs कई जगह पर ये cushion का काम करती हैं. Now fat provide energy during the shortage of food. जब भी कई बार ऐसा होता है कि हमें एक दो दिन अगर खाना नहीं मिला तो ऐसा हमें जो हमारे body के अंदर जो fat stored है वो क्या होता है वो break होने लगता है और energy provide करता है body को. जिससे हमें यानी कि इतनी जल्दी हम वीक वीकनेस लाइट वीकनेस आती है लेकिन ज़्यादा हम वीक फील नहीं करते हैं यानी कुछ दिनों तक हम बिना खाए भी रह सकते हैं. ईटिंग टू मच ऑफ फैट इज नॉट गुड फॉर हेल्थ. इट इज कॉसेस मैनी हार्मफुल डिसीजेस. ज़्यादा फैट खाना हमारी बॉडी के लिए अच्छा नहीं है. उससे कई सारी हार्ट डिसीजेस भी हो सकती हैं और हार्ट डिसीजेस ये ब्लॉक करती हैं, ब्लड वेसल्स को ब्लॉक करने लगती हैं और जिससे कि ब्लड प्रेशर इंक्रीज होता है और हार्ट अटैक आ सकता है और पर्सन की डेथ भी हो सकती है. नाउ द नेक्स्ट वन इज प्रोटीन. ओके. प्रोटीन्स आर बिल्डिंग बॉडी बिल्डिंग कंपोनेंट्स ऑफ द फूड. सो कार्बोहाइड्रेट एंड फैट्स वर द एनर्जी गिविंग. वो हमारे बॉडी को क्या देते हैं? एनर्जी देते हैं. लेकिन प्रोटीन क्या करते हैं? हमारी बॉडी को बिल्डअप करती हैं, ग्रोथ प्रोवाइड कराती हैं जिससे हम बढ़ते हैं. नाउ यू कैन सी हियर द फर्स्ट पॉइंट इज दे आर नीडेड फॉर ग्रोथ एंड रिपेयर ऑफ द बॉडी. हमारी बॉडी को बढ़ने के लिए इस प्रोटीन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है. दे प्रोटेक्ट द बॉडी अगेंस्ट इन्फेक्शन. हमारी बॉडी को इन्फेक्शन से बचाती हैं. एंड थर्ड वन इज प्रोटीन ऑल्सो सप्लाई सम एनर्जी. और ये भी कुछ एनर्जी प्रोवाइड करती हैं.
ग्रोइंग चिल्ड्रन प्रेग्नेंट वुमेन एंड नर्सिंग मदर नीड मोर प्रोटीन्स इन देयर डाइट। सो इन सभी लोगों को ज़्यादा प्रोटीन की आवश्यकता होती है, बढ़ते बच्चों को, ठीक है, प्रेग्नेंट वुमेन को, क्योंकि वो बच्चों को नरिश करने वाली होती हैं, और नर्सिंग मदर्स को यानी छोटे बेबीज के मदर को, क्योंकि उन्हें फीडिंग कराना होता है, ठीक है। तो ये जिनमें भी ग्रोथ होती है उन सभी में प्रोटीन्स की ज़्यादा ज़रूरत होती है। यू कैन सी हेयर द मशरूम मिल्क फिश पल्सेस आर द गुड सोर्सेस ऑफ प्रोटीन। प्रोटीन्स आर कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर, ठीक है, किससे बना होता है, दे आर मेड अप ऑफ अमाइनो एसिड। बॉडी के अंदर कितने टाइप के अमाइनो एसिड की जरूरत होती है, 20 टाइप्स के, जिसमें 8 अमाइनो एसिड्स आर नॉट सिंथेसाइज्ड इन आवर बॉडी इट्सेल्फ, ठीक है। बाकी के जो है वो सारे क्या होते हैं, 20 में से 8 जो है वो हमारे बॉडी में सिंथेसाइज नहीं होते हैं, बाकी के 12 जो है वो हमारे बॉडी में सिंथेसाइज हो जाते हैं। दे आर कंज्यूम थ्रू फूड, दीज आर कॉल्ड एसेंशियल अमाइनो acids. Now here you can see the nutrient sources and their function. Their table is given in which nutrient sources and important functions of such nutrients are given. You can see and read this table. Okay. Now proceeding towards the vitamins. Vitamins and minerals are called protective component of the food. Okay. Protective means that they provide immunity strength. ठीक है, अभी COVID-19 में हमें सबसे ज़्यादा ज़रूरत किस चीज़ की है बॉडी के अंदर, COVID-19 से बचने के लिए इम्यूनिटी पावर की ज़रूरत है, तो वो हमें कौन बढ़ाता है, विटामिन्स एंड मिनरल्स। दे आर नीडेड इन वेरी स्मॉल क्वांटिटी बट आर वेरी एसेंशियल फॉर द प्रॉपर फंक्शनिंग ऑफ अवर बॉडी। ठीक है, उनकी क्वांटिटी भले ही कम हो लेकिन उनका जो फंक्शन है वो बहुत ज़्यादा है, क्योंकि प्रोवाइड क्या कराते हैं, दे प्रोवाइड अस इम्यूनिटी पावर स्ट्रेंथ। विटामिन्स डू नॉट प्रोवाइड एनी एनर्जी, ठीक है, वो एनर्जी नहीं देते हैं, प्रोटेक्टिव स्ट्रेंथ देते हैं। दे हेल्प इन प्रॉपर यूटिलाइजेशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ फूड, दे प्रोटेक्ट अवर बॉडी फ्रॉम डिसीज एंड कीप अस हेल्थी। दिस आर द टू मेन इंपॉर्टेंट फंक्शन ऑफ द विटामिन्स। नाउ यू कैन सी फ्रेश फ्रूट्स एंड वेजिटेबल फ्रेश मिल्क आर द गुड सोर्सेज ऑफ विटामिन्स। बॉडी कैन प्रिपेयर विटामिन डी इन द प्रेजेंस ऑफ सनलाइट, दैट यू नो, ठीक है, हमारी बॉडी एक विटामिन खुद से बना सकती है, दैट इज विटामिन डी इन द प्रेजेंस ऑफ सनलाइट, ठीक है। सो you can see the different vitamins names are given, A, B, C, D, E and K. Vitamin B complex कहा जाता है, क्योंकि B के अंदर भी कई सारे अलग अलग vitamins होते हैं, vitamin B1, B2, B6, B9, B12. Okay, so there are two types of classes of vitamins. First one is vitamin B and C are water soluble vitamins, ठीक है, तो दो तरीके के कौन से होते हैं, एक वाटर सॉल्युबल होता है और दूसरा फैट सॉल्युबल, ठीक है, जो कि वाटर में सॉल्युबल नहीं होता है, ऑयल्स में सॉल्युबल होता है, ठीक। सो फर्स्ट वन इज बी एंड सी आर वाटर सॉल्युबल, दे आर नॉट स्टोर्ड इन अवर बॉडी, वो हमें डेली बेसिस पर लेना पड़ता है, ठीक है। नाउ सेकेंड, एक्सेस विटामिन बी एंड सी वो हमारे बॉडी से आउट हो जाते हैं। विटामिन्स ए डी ई एंड के आर फैट सोल्यूबल विटामिन्स, और ये हमारे बॉडी में लॉन्ग टाइम पर, एक बार लेने के बाद लॉन्ग टाइम तक स्टोर्ड रहते हैं, जिन्हें हमें रोज लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती। ज़्यादा हीटिंग विटामिन से हीट करने पर, यानी जैसे हमें कहा जाता है कि फूड को ज़्यादा हाई फ्लेम पर नहीं पकाना चाहिए, क्योंकि उसके जो विटामिन्स होते हैं वो क्या हो जाते हैं, डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, इसलिए हमें मीडियम फ्लेम पर सब्जियों को पकाना चाहिए ताकि उसका जो विटामिन्स है वो डिस्ट्रॉय ना हो। हियर यू कैन सी विटामिन्स, नेम ऑफ विटामिन्स आर गिवन एंड देयर फंक्शन इज गिवन। विटामिन ए फॉर स्किन एंड हेल्दी आइज, विटामिन बी नीडेड ओवरऑल प्रॉपर ग्रोथ ऑफ बॉडी, विटामिन सी कीप गम्स teeth and skin healthy, vitamin D to make use of calcium for bones and teeth, vitamin E keep skin healthy and protect us against infection, and vitamin E helps in functioning of liver and in blood clotting. Blood clotting में जो सबसे मेन काम किसका है, विटामिन के का। अगर ये ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प नहीं करेगा तो खून हमारा ऐसे बह जाएगा छोटी सी इंजरी में भी। विटामिन ए स्किन के लिए, ठीक है, विटामिन डी कैल्शियम का यूज़ हो बॉडी में ताकि हमारे बोन्स और टीथ प्रॉपर रहें, विटामिन सी गम्स टीथ को एंड स्किन को हेल्दी बनाए, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स ओवरऑल ग्रोथ देखता है, विटामिन ए आइज के लिए काफ़ी है, ठीक है, तो ज़रूरी है। नाउ द नेक्स्ट वन इज मिनरल।
लाइक विटामिन्स मिनरल्स की भी हमारी बॉडी में बहुत कम मात्रा में ज़रूरत होती है, लेकिन उसका फंक्शन भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है, मिनरल्स क्या होते हैं? दे आर द सॉल्ट ऑफ सम एलिमेंट्स। एलिमेंट्स क्या होते हैं? जैसे कैल्शियम, आयरन, आयोडीन, सोडियम, फॉस्फोरस, पोटेशियम, फ्लोरिन, ऑल दिस आर द नेम ऑफ मिनरल्स। ओके, सो मिनरल्स ये नाम तो आपने सुना ही होगा, इनकी हमारे बॉडी में ज़रूरत होती है। कई बार जब किसी चीज़ की कमी हो जाती है तो डॉक्टर्स उन्हें टैबलेट के फॉर्म में हमें लेने के लिए कहते हैं। ठीक है, सो चिल्ड्रन को एक एडल्ट से ज़्यादा किसको ज़रूरत होती है मिनरल्स की? बच्चों को, क्योंकि वो अभी एक ग्रोथ कंडीशन में है। कई बार कई घरों में आपने देखा होगा कि जो मम्मी वगैरह हैं वो सब क्या करती हैं कि खाना बनाते वक्त जो लोहे की कढ़ाई, तवा, पैन वगैरह यूज़ करती हैं। क्यों? ताकि जब भी पैन जो है फ्राइंग पैन वगैरह जब जैसे ही आयरन वाले हीट अप होते हैं तो उनमें से वो क्या करते हैं, आयरन जो है वो उस बर्तन से निकल के आपके फूड कंटेंट में आ जाता है, जिससे कि आपको आयरन मिल जाता है। Here you can see the table of minerals and then function is given iron needed for hemoglobin, ठीक है, formation of hemoglobin, calcium and phosphorus, strength of bones and teeth, iodine, functioning of thyroid gland के लिए क्या ज़रूरत है सबसे ज़्यादा, iodine, sodium and potassium, muscle contraction, functioning of nervous system, and fluorine prevents dental caries and make enamel of the teeth hard, ठीक है, teeth के लिए क्या ज़रूरी है, fluorine, so